हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल ब्यूटीफुल ट्रेंड्स में। आज के इस वीडियो में हाई नेक ब्लाउज डिज़ाइंस के आइडियाज़ लेके आई हूँ। इसमें आपको लेटेस्ट एंड ट्रेंडी डिज़ाइनर ब्लाउज के डिज़ाइंस देखने को मिल जाएंगे। सो फ्रेंड्स, आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना, वीडियो को स्किप मत करना, नहीं तो हो सकते जो डिज़ाइंस आपको पसंद आने वाले हो आप उसे मिस कर दो। इसमें मैंने बहुत से स्टाइलिश डिज़ाइंस ऐड किए हैं जिन्हें आप ट्राई कर सकती हैं अपने ब्लाउजेस के साथ और उन्हें डिज़ाइनर लुक दे सकती हैं। आप इस तरह से साइड में हार्ट कट शेप को ट्राई कर सकती हैं और आप बेल्ट स्टाइल ब्लाउज को ट्राई कर सकती हैं, या फिर आप इस तरह से ऑल्टरनेट डिज़ाइन को ट्राई कर सकती हैं स्लीवलेस ब्लाउज के लिए। और आप इस तरह से नेकलाइन के पास फ्रिल का यूज़ कर सकती हैं, या फिर आप इस तरह से पोटली का आउटलाइन कर सकती हैं और आप इस तरह से वी कट शेप को ट्राई कर सकती हैं। और आप नेकलाइन के पास नेट फैब्रिक का यूज़ कर सकती हैं इस तरह से, या फिर प्लेन नेट फैब्रिक को गैदर करके इस तरह के डिज़ाइन को ट्राई कर सकती हैं। और आप लेस का आउटलाइन कर सकती हैं नेकलाइन एंड स्लीव में, और आप नेकलाइन के पास डिफरेंट टाइप के कटआउट डिज़ाइन को यूज़ कर सकती हैं। और आप इस तरह का पीटर पैन नेक डिज़ाइन को ट्राई कर सकती हैं पर्फ सेट के साथ। और आप प्लेन ब्लाउज को भी बनवा सकती हैं, डिज़ाइनर स्लीव रख सकती हैं, और आप डिज़ाइनर ब्रोकेट फैब्रिक से बूट नेक ब्लाउज को बनवा सकती हैं। और आप कोल्ड स्लीव ब्लाउज को ट्राई कर सकती हैं डिज़ाइनर फैब्रिक के साथ। और आप इस तरह से पोटली बटन्स का यूज़ कर सकती हैं मिड में, फ्रंट साइड में। सो फ्रेंड्स, आपको इनमें से जो भी डिज़ाइंस पसंद आई आप उसे ज़रूर से ट्राई करना। ये सब भी डिज़ाइंस बहुत ही यूनिक है और आपको बहुत ही स्टाइलिश लुक देने वाले हैं। सो आप इन्हें ज़रूर ट्राई करना। और ये वीडियो आप लोग को पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर कर देना। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना लाल वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके, और बेल आइकन को भी ज़रूर से प्रेस करना ताकि मेरे न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशंस आप लोग को मिल पाए। और आप किसी पर्टिकुलर फैशन पे वीडियो देखना चाहते हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में शेयर ज़रूर करना। और आपको ब्लाउज़ के बैक साइड नेक डिज़ाइंस का वीडियो चाहिए या फिर स्लीव डिज़ाइंस का तो आपको मेरे यहाँ पे मिल जाएगा। एंड थैंक यू सो मच फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।